हेलो दोस्तों। तो ये मेरे पास आया है एक MP3 या ब्लूटूथ स्पीकर। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका जो ये चार्जिंग कनेक्टर है वो इसमें टूट चुका है और इसके पार्ट्स मतलब इसके जो ट्रैक हैं वो भी उखड़ चुके हैं। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि इसमें हम दूसरा कनेक्टर लगाएंगे चार्जिंग का, और वो अलग से लगाएंगे, जुगाड़ वाला काम करेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए और देखिए कि हम इसको किस तरीके से इसका रिपेयरिंग कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, तो सबसे पहले इसको खोलेंगे। तो ये इसमें पेच एक भी नहीं दिख रहा है, तो इसमें देखेंगे कि इसका पेच है कहाँ पर। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले हम इसकी जाली हटाएंगे, ये क्योंकि ये बहुत भिन्न भिन्न प्रकार के ये बने होते हैं, तो इसके पेच जो होते हैं वो छुपे हुए होते हैं। तो देखिए जैसे आप लोग को दिख रहा है 1 2 3, अब एक चौथा पेज इसके नीचे ही होगा। तो इसको हमने उखाड़ लिया है, तो आप लोग देख रहे हैं, ये देखिए इसका चौथा पेज। तो इसका पेज आसानी से हमने खोल लिया है, और क्योंकि इसमें 4 पेच लगे होते हैं तो इस तरीके से हम तो इसमें देख लेंगे इसका कनेक्टर बिल्कुल टूटा हुआ है, और इसमें अब जम्फर भी नहीं लग सकता है, क्योंकि इसके ट्रैक बिल्कुल गायब हो चुके हैं। इसीलिए इसमें एक नया जुगाड़ करना पड़ेगा, जो कि देखते हैं इसमें कामयाब होता है कि नहीं होता है। तो स्पीकर हटाएंगे, बैटरी को हटाएंगे। अब क्या करेंगे कि इसमें ही ये वाला कनेक्टर लगाएंगे। ये वाला कनेक्टर पोर्टेबल कनेक्टर होता है, ये अलग से आता है, तो हम इसको अलग से लगाएंगे। और इसमें इसको बैठाने के लिए इस बॉडी में इसको इस तरीके से पहले चेक करेंगे, क्योंकि अक्सर क्या होता है कि पहले हम लोग फिट कर लेते हैं और फिर बाद में पीसीबी बैठाने में बहुत दिक्कत होती है। तो इस कारण हम पहले इसको चेक कर लेंगे कि इस तरीके से सही आएगा कि नहीं आएगा। तो हम इसको कनेक्टर की जगह इस पर एक होल करेंगे, ताकि ये कनेक्टर पूरी तरीके से इसमें बैठ जाए। तो देखते हैं इसमें किस तरीके से इसको बैठाते हैं। तो इसमें पीसीबी भी लगाएंगे, इसको भी चेक करेंगे। तो इसको आयरन की मदद से इस तरीके से इसमें चेन कर लेंगे, ताकि जो वो कनेक्टर है ये आसानी के साथ इसमें बैठ जाए। इस तरीके से इसको ब्लेड से काटते हुए साफ कर लेंगे।
और होल बड़ा करके इसमें ही सही से लगा लेंगे। और ये चार्जिंग कनेक्टर इस तरीके से बैठा लेंगे ताकि जो है इसमें पीसीबी फंसे ना, क्योंकि अक्सर क्या होता है पीसीबी फंस जाती है, तो पीसीबी बैठाने में बहुत दिक्कत आती है। तो देख लेते हैं चेक करके कि पीसीबी सही से बैठ रही है कि नहीं बैठ रही है। तो हालांकि पीसीबी इस तरीके से बैठ पाएगी, ये सही रहेगा। तो इस तरीके से पीसीबी बैठाने पर ये हमारा कनेक्टर इसमें टच नहीं करेगा। अगर टच करेगा तो फिर बेकार हो जाएगा। तो क्या करेंगे, कनेक्टर को थोड़ा थोड़ा सा इसको घिस लेंगे या कटर की मदद से इसको हल्का हल्का छील देंगे ताकि ये पीसीबी में टच ना करे और आसानी के साथ इसमें अच्छे तरीके से बैठ जाए ताकि ये सही से काम करने लगे। अब वायर की मदद से हम इसको, ये जो होता है हेडफोन का वायर, इसमें हेडफोन का वायर काम करेगा क्योंकि वो फ्लेक्सिबल होता है, इसीलिए हम हेडफोन का तार इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से हेडफोन का तार छील लेंगे और इसमें टाँका सोल्ड करेंगे। पीछे में लगा दो। पैसा मोबाइल का पैसा सारा मत दो गीला मोबाइल बंद है। सुंदर है नाना इतनी ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं करवा तो बिल्कुल बढ़िया हुई चीज़ है कि बढ़िया लूप के लिए तो काफ़ी करना तो दुकानें बंद हुई जी दुकानें चला थी घर दो कावल हाँ दो लोग गर्मी इतनी जल्दी हो एक बार अरे वही भाई तो है यहाँ से निकल रही है बाहर तो मैं ताज़ा